ਸੋ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਚੱਲ ਸਭ ਨੂੰ ਜੈ ਮਸੀਹ ਦੀ। ਸੋ ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਅਰਦਾਸ ਪਾਸਟਰ ਗਗਨਦੀਪ ਗਿੱਲ। ਸੋ ਮੈਂ ਕ੍ਰੈਸ਼ ਪੀਪਲ ਟੀਵੀ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਆਪਣੇ ਇਸ ਟੀਵੀ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਵਚਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਸੋ ਮੈਂ ਅੱਜ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਪਾਕ ਵਚਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਅੱਜ ਜੋ ਕੁਛ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਸ ਵਿਸ਼ੇ 'ਤੇ ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਪਾਕ ਵਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਆਖਰ ਤੱਕ ਵਚਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣੋ ਤਾਂ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਕ੍ਰੋਧ ਜੋ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਕ੍ਰੋਧ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਬਚ ਸਕੀਏ। ਸੋ ਜਦ ਅਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਪਾਕ ਵਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਪਾਕ ਗ੍ਰੰਥ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਬਾਈਬਲ ਜੋ ਇਸ ਜਗਤ 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਪਾਕ ਵਚਨ ਯਰਮੀਆ ਦਾ ਵਰਲਾਪ ਉਹਦਾ 3 ਅਧਿਆਏ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਸਦੇ 31 ਵਚਨ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਚੇਤੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਯਹੋਵਾ ਸਦਾ ਲਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਤਿਆਗਦਾ। ਸੋ ਪਿਆਰੇ ਭੈਣੋ ਅਤੇ ਭਰਾਓ, ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਚੇਤੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਯਹੋਵਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਸਦਾ ਦੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਤਿਆਗਦਾ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਅੱਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਸਾਡੀ ਸੁੱਧੀ ਲੈਣੀ ਛੱਡਤੀ ਹੈ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਸਾਡੀ ਸਾਰ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਿਹਾ, ਅਸੀਂ ਕਸ਼ਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਦੁੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ। ਪਰ ਪਿਆਰੇ ਭੈਣੋ ਅਤੇ ਭਰਾਓ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਪਾਕ ਵਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿਲੋਂ ਕਸ਼ਟ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਅੱਜ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਸ਼ਟ ਹੈ, ਅੱਜ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਭਿਆਨਕ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਦਾ ਕਾਰਨ ਹੈ, ਜਦ ਵੀ ਮੁਸੀਬਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕਾਰਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਜੋ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਰੋਨਾ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਦਾ ਦੌਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਸ ਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਕਾਰਨ ਹੈ। ਕਿਉਂ ਕੋਰੋਨਾ ਬਿਮਾਰੀ ਆਈ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂ ਕੋਰੋਨਾ ਫੈਲ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਪਿਆਰੇ ਭੈਣੋ ਅਤੇ ਭਰਾਓ, ਨਿਨਵਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਪਾਪ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਜਦੋਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਗਿਆ ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦਾਸ ਜਨਾਹ ਨਬੀ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ, ਜਨਾਹ ਤੂੰ ਜਾ ਅਤੇ ਨਿਨਵਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਪ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ 40 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਇਸ ਨੂੰ ਢਾ ਦੇਵੇਗਾ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਪਾਕ ਵਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਯਹੋਵਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਉਸ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਨਾ ਖੁਸ਼, ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਖੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਅਜਿਹਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਹੈ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਦੁਖੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਦੁਖੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬਾਰ ਬਾਰ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਚੜਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਬਾਰ ਬਾਰ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੂੰ ਕਸ਼ਟ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜਦੋਂ ਪਾਪ ਕਰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਕ੍ਰੋਧ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਭੜਕਦਾ ਜਾਂਦਾ। ਅੱਜ ਇਹ ਕੋਰੋਨਾ ਦੀ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਜੋ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਕੋਰੋਨਾ ਦੀ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਦਾ ਇੱਕ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਪਰ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਇੱਕ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਕ੍ਰੋਧ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਇਨਸਾਨ ਅੱਜ ਵੀ ਪਾਪ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਮੁੜ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਸੋ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਪਾਕ ਵਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਲੌਟ ਆਓ, ਪਰਤ ਆਓ, ਆਪਣੇ ਪਾਪਾਂ ਤੋਂ, ਆਪਣੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਤੋਂ, ਆਪਣੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸੁਭਾਅ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਹੈ ਸੋਚ ਕਰੇ, ਵਿਚਾਰ ਕਰੇ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਨਿਰਣੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਬਦਲ ਲਵੇ। ਸੋ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਪਾਕ ਵਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਪਾਕ ਵਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਵਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਉਹ ਨਿਆਂ ਨੂੰ ਦੁਸ਼ਟ ਹੁੰਦਿਆਂ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਦੁਸ਼ਟ ਹੋਣ ਯਾਨੀ ਕਿ ਨਿਆਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਜੋ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜੋ ਨਿਆਂ ਗਲਤ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਉਸ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਪਾਕ ਵਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ, ਪਿਆਰੇ ਭੈਣੋ ਅਤੇ ਭਰਾਓ, ਅੱਜ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਪਾਕ ਵਚਨ ਦੇ ਵੱਲ ਸਾਨੂੰ ਧਿਆਨ ਦੇਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਅੱਜ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਪਾਕ ਕਲਾਮ ਦੇ ਵੱਲ ਸਾਨੂੰ ਧਿਆਨ ਦੇਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਅੱਜ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਪਾਕ ਵਚਨ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਯਹੋਵਾ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੂਸਰੇ
बंदे नूं धोखा देवे। यहोवा किसी भी अजिही गल नूं पसंद नहीं करता। जो परमेश्वर है इहो जी गल नूं पसंद नहीं करता कि जो इंसान एक इंसान दूसरे मनुख दे नाल धोखा करे। अज दुनिया दे विच धोखा हो रहा है, अज ये दोस्त दोस्त नाल धोखा कर रहा है, अज दुनिया धोखे दे नाल चल रही है। प्यारे पैनों ते भराओ, मैं दसना चाहुंदा हां ये एक धोखा देना भी पाप है। अज असी धोखा कर रहे हैं, असी परमेश्वर दे नाल भी धोखा करी जा रहे हैं, असी परमात्मा दे घर विच जाके भी लोकां दे नाल धोखा करी जा रहे हैं, असी चर्च दे विच जाके भी धोखा करदे हैं, असी अपने माँ प्यो दे नाल धोखा करदे हैं, असी घरों दसदे हैं चर्च विच चले हैं पर असी चर्च दे विच नहीं पहुँचते। तां फिर परमेश्वर दा क्रोध जिहड़ा है वह भड़कदा है, परमेश्वर का गुस्सा जिहड़ा है वह भड़कदा है। कोई भी कुछ अजिहा नहीं आ सकता अते यह वापर जाए जब तक यहोवा इन्हां नूं वापरन दा हुक्म ना दे। सर्व उचित परमेश्वर चंगियां अते माड़ियां दोहां गल्लां दे वापरन दा हुक्म दिंदा है। इस जगह ते परमेश्वर दे पाक वचन दे विच लिखिया है कोई भी मनुख कवे, अज तुसीं देखिया होएगा बहुत लोग कहिंदे ने कि इन्नी तरीक तक करोना खत्म हो जाएगा, इन्नी तरीक तक खत्म हो जाएगा, पर मैं कहना कि जब तक परमेश्वर ना कहे उन्ना तक करोना खत्म नहीं होएगा। एक करोना कदे भी इस तरीके नाल खत्म नहीं होएगा। जब तक निनवा शहर के लोग अपने गुटनिया के बल नहीं आए, जिन्ना तक निनवा शहर के लोगों ने पश्चाताप नहीं किया, अपने पापा की माफ़ी नहीं मंगी, तो उन्ना तक उन्ना उत्ते दया नहीं हुई। अज जिन्ना तक असी भी अपनी पुरानी जिंदगी दे विच जो पाप किए ने उन्हां दा पश्चाताप नहीं करांगे, अपने जीवन नूं नहीं बदलांगे, घुटनियां दे वल नहीं आवांगे, उन्ना तक ये करोना खत्म होने वाला नहीं है। करोना उदों खत्म होएगा जदों असी अपनियां जिंदगियां नूं बदल लवांगे। सानूं अपनियां जिंदगियां नूं बदलन दी जरूरत है। प्यारे भैणों ते भराओ, बहुत सारे लोग कहिंदे आ मिठा खा के खाओ, ये करो जे करो, इस तरह कुछ नहीं होने वाला। बाइबल परमेश्वर का पाक वचन की कहता है? परमेश्वर का पाक वचन कहता है दोनों गल्लां चंगियाई अते बरियाई दोनों गल्लां जिन्ना तक यहोवा परमेश्वर उन्हां नूं वापरन दा हुक्म नहीं दिंदा उन्हां तक वापरदियां नहीं है। सो परमेश्वर ने यह हुक्म दिता है, एक करोना दा रूप धार के परमेश्वर का क्रोध जिहड़ा है भड़किया है, क्योंकि इंसान पाप दे विच वधदा जा रहा है, दिन प्रतिदिन पाप करदा जा रहा है। एक करोना नहीं है, परमेश्वर का क्रोध है जो सानू सज़ा मिल रही है, सानू साडियां कीतियां दी गलतियां दी सज़ा मिल रही है, ताकि असी अपने आप नू परखिए अते जांचिए भई असी किहड़ियां गलतियां कर रहे हैं। सो परमेश्वर दे पाक वचन दे विच लिखिया है कोई भी जीवित बंदा शिकायत नहीं कर सकता जदों यहोवा उसके पापां लई सज़ा दिंदा है। प्यारे भैणों ते भराओ, कहिंदा कोई भी जिउंदा बंदा जो अज इस धरती उत्ते जिउंदा बंदा है वो शिकायत नहीं कर सकता परमेश्वर नूं कि प्रभु तुसीं करोना भेजता, यह बड़ी माड़ी गल है। बाइबल च परमेश्वर का पाक वचन कहिंदा है कोई भी बंदा गिला नहीं कर सकता, गुस्सा नहीं कर सकता, क्योंकि उहदे पापां की सज़ा उन्हूं मिल रही है। ये पापां की सज़ा आ, ये करोना नहीं है, ये पापां की सज़ा वा जिहड़ी अज मिल रही है। असी अपने जिंदगियां नूं बदल लईए ते असी करोना तो आज़ाद हो जावांगे। आओ पड़ताल करिए, पड़ताल मतलब परखिए, जांचिए, पड़ताल करिए, किसी चीज़ नूं जांचना, किसी चीज़ नूं लभना, खोजना, पड़ताल करिए अते देखिए कि असा की कीता अते फिर असी यहोवा वल मुड़ पईए। आओ असी अपने आप नूं परखिए, पड़ताल करिए कि असी की कीता जिहदे कारण करोना बीमारी परमेश्वर ने भेजती, असी किहड़ियां बदियां कीतियां, किहड़ियां हेरा फेरियां कीतियां, किहड़े पाप कीते ने, इस संसार दे विच रह के जिहड़ियां बदियां कीतियां ने उहनां दे कारण यह बीमारी आई है।
आओ असी आप पड़ताल करिए लभीए कि इहदा बीमारी का आने का कारण की है। बहुत सारे लोग कहते हैं चाइना के लोगों ने चमगिदड़ खा ले जी उन्होंने करके बीमारी आ गई है। जे चाइना के लोगों ने चमगिदड़ खा लिया है तो हिंदुस्तान दे विच भारत देश दे विच अमेरिका दे विच इटली दे विच क्यों बीमारी आ गई? उन्होंने चमगिदड़ खाधे नहीं है। प्यारे भैनों ते भराओ ये पापा की सज़ा वा, ये बाइबल परमेश्वर का पाक वचन कह रहा है। फिर कहिंदा आओ असी जो अपने आप में असी परख लैने कि असी यह पाप किए हैं ये गलतियां की ये गुनाह किए हैं तो फिर सानू यहोवा वल मुड़न की जरूरत है, फिर असी परमेश्वर वल मुड़ना है। आओ असी अपने दिलों अते हत्थां नू आकाश दे परमेश्वर वल चुकीए। आओ असी अपने हत्थां नू दिलों नू भी ते हत्थां नू भी हाथ असी चुक लैंदे हां चर्चा दे विच जाके हाथ असी चुकदे हैं पर दिल नहीं असी चुकदे। दिल दे विच ओही पाप, दिल दे विच ओही बरियाई, ओही गंदगी। असी घरों चर्च दे विच जाने हैं पर साड़ी सोच उत्थे की होंदी है? कि साड़ी सोच चर्च दे विच होंदी है? साड़ी सोच किधर भड़क रही है? साड़ा ध्यान किधर जा रहा है? यारी भैनों ते भराओ अज अपने दिलों नूं भी परमेश्वर वल चुकना है, अपने हत्थां नूं भी परमेश्वर दे वल चुकना है। आओ असी उस नूं वेख आखिए असी पाप किते अते बड़े जिद्दी रहे इसलिए ही तुसी सानू माफ नहीं किया। तू अपने आप नू कहर नाल लवेट लिया है, सानू भजाया, तू सानू बेरहमी नाल मार दिता। तुसी अपने आप नू बदल अंदर लवेट लिया कि तुसी अजिहा किया ता जो कोई भी प्रार्थना तुहाडे तक ना पहुँच सके। बेरहमी दे नाल मारिया। अज करोना की मौत किस तरह है प्यारे भैनों ते भराओ? अज करोना की मौत बेरहमी वाली मौत है, बेरहमी दे नाल मारिया, बेरहमी दे नाल मारिया। अज प्यारे भैनों ते भराओ बेरहमी की मौत है, एक क्रोध है, क्रोध है। सो अज असी अपने जीवन नू बदलना है, अज सानू जरूरत है कि असी अपने जीवन नू बदलीए। सो परमेश्वर दे पाक वचन दे विच लिखा है परमेश्वर किसे नू दिलों कष्ट नहीं दिंदा, उदों कष्ट दिंदा है जदों उहदे कोलों वड्डी दया भी हुंदी है। अपने आप नू परखिए अते जांचिए। सो प्यारे भैणों ते भराओ अज दे पाक कलाम दे द्वारा खुदा आप सब नू बहुत सारी आशीष और बरकत दे। सो मैनू आस है कि असी इस विश्वास करते हाँ कि इस वीडियो नू तुसी सुनिया है, इस प्रचार नू देखिया है, वीडियो नू देखिया प्रचार नू सुनिया है ते तुसी प्रभु यीशु मसीह दे वचना दे अनुसार इस दे उत्ते विश्वास करते हो, तुसी अपने जीवन नू बदल लोगे ते परमेश्वर अपनी जो इस क्रोप दे उपर जो भड़किया है परमेश्वर सानू माफ़ करेगा जिवें निनवा शहर नू माफ़ किया सी। परमेश्वर ने निनवा शहर नू माफ़ करता और उसनू तबाह नहीं किया, अज परमेश्वर सानू भी माफ़ कर देगा। खुदा आप सब नू बरकत। आइए मैं सब दे लई दुआ करांगा। स्वर्ग विच रहण वाले परमेश्वर प्रभु जी, जिन्हें भी प्रभु जी इस संदेश नू सुनिया है अपने आप नू परखन जांचन प्रभु जी, अपने पापां दा पश्चाताप करन, अपने दिलां नू अपने हत्थां नू आकाश दे स्वर्ग दे परमेश्वर वल चुकन अते अपने जीवन नू बदलन ते तुसी प्रभु उहनां ते दया। प्रभु मैं चाहुंदा हां प्रभु जी पूरियां फैमिलियां नू इहनां दे परिवारां नू पिता पुत्र पवित्र आत्मा विच ब्लैस करदे हां प्रभु जी, बहुत सारी बरकत ने प्रभु जी। क्रैस्ट पीपल टीवी वाले ने प्रभु चैनल नू प्रभु जी तुहाडे पवित्र लहू दे विच ढकदे ने बरकत यीशु मसीह दे नाम च। खुदा सब नू बरकत दे।